الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام راء، تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. آج کی تراویح میں سورہ ہود مکمل پڑھی گئی اور سورہ یوسف کا تقریباً نصف حصہ پڑھا گیا. آج ہم سورہ یوسف کے حوالے سے گفتگو کریں گے. حضرت یوسف علیہ السلام کا جو واقعہ ہے، حضرت یوسف علیہ السلام کا جو قصہ ہے، یہ خود قرآن کے مطابق قرآنی واقعات میں سب سے بہترین واقعات، قرآن میں مذکور قصوں میں سب سے بہتر قصہ. واقعتاً سورہ یوسف کو اگر کوئی سمجھ لے وہ زندگی کو سمجھ جائے گا. زندگی کے قانون، زندگی کے اصول، زندگی کے مختلف رنگ، زندگی کے مختلف کردار، زندگی کا اتار چڑھاؤ، زندگی کا عروج و زوال، مصیبتیں جو زندگیوں میں آتی ہیں، نعمتیں جو زندگیوں میں ملتی ہیں، اور انسانوں میں جو مختلف طرح کے کردار رکھنے والے انسان ہیں. یعنی سورہ یوسف اتنی عظیم سورت ہے، اگر آپ اس کو سمجھ کر پڑھیں گے اس کی ایک ایک آیت میں بڑی عبرتیں ہیں، بڑے سبق ہیں. اہل علم نے اس ایک واقعے کو رکھ کر سینکڑوں دروس مستنبط کیے ہیں، یعنی اتنے دروس کہ پورا سال سورہ یوسف پر جو ہے درس دے کے گفتگو کی جا سکتی ہے، بہترین. اس لیے میری آپ سب سے درخواست ہے، آپ کے گھر میں قرآن مجید موجود ہے، اس کا ٹرانسلیشن موجود ہے، آپ سب ہماری مائیں بہنیں جو بھی ہیں سب سورہ یوسف ضرور ٹرانسلیشن اور تفسیر کے ساتھ بار بار، ایک بار نہیں کہتا میں، بار بار پڑھیے، بار بار پڑھیے. آپ کی زندگی میں آپ کو روشنی ملے گی، آپ کی زندگی میں آپ کو رہنمائی ملے گی. بڑی عظیم سورت ہے، اللہ اکبر. اللہ نے اس لیے کہا نحن نقص علیک احسن القصص بما اوحینا الیک ھذا القرآن. اے پیغمبر، آسمان سے آنے والی جو وحی ہے اس کا سب سے بہترین واقعہ اور اس کا سب سے بہترین قصہ ہم آپ کو سنائیں گے. اگر مختصر کہیں، شارٹ میں کہیں نا، تو پورا واقعہ کیا ہے؟ یہ خواب اور اس کی تعبیر. بس پورے واقعے کو اگر شارٹ میں کہیں، یہ خواب اور اس کی تعبیر. ہاں، خواب اور تعبیر میں 40 سال کا فاصلہ تھا. خواب یوسف علیہ السلام نے بچپن میں دیکھا، معصومیت کے مرحلے میں، کہ 11 ستارے اور سورج اور چاند ان کے لیے سجدہ کر رہے ہیں، اور اس کی تعبیر 40 سال بعد ظاہر ہوئی جب یوسف علیہ السلام گھر سے نکالے گئے، بے گھر کیے گئے، سازشیں کی گئیں، اس کے بعد کنویں میں ڈالے گئے، کنویں سے نکالے گئے، شاہی محل میں پہنچے، شاہی محل سے قید خانہ گئے، قید خانے میں کئی سال گزارے، اور اس کے بعد اللہ اکبر وہ ایام آئے، وہ دن آئے کہ مصر کے تخت و تاج کے مالک بن گئے یوسف علیہ السلام. اور اس وقت جب مصر کے تخت و تاج کے مالک بن گئے تھے، تو تب اللہ نے انہیں ان کے بھائیوں سے، ان کے ماں باپ سے ملایا. وہ سب تفصیلات سورہ یوسف میں آپ نے پڑھی ہیں، سنی ہیں. اور جب پہلے بھائی ملے
और उसके बाद भाई जाकर माँ बाप को ले आए, और जब माँ बाप आए, भाई आए, यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने माँ बाप को अपने तख्त पे बिठा दिया। और उस वक्त सारे के सारे 11 भाई यूसुफ अलैहिस्सलाम के और माँ बाप यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए सजदे में गिर गए, जो सजदे इबादत नहीं था, सजदे ताजीमी था, जो उनकी शरीयत में जायज था, और हमारी शरीयत में वो सजदे ताजीमी भी जायज नहीं है। तो ये ख्वाब और उसकी ताबीर पूरा वाकियात। वरफअ अबवैहि अलल अर्श वखरु लहु सुज्जदा قال يا أبتي هذا تأويل رؤياي من قبل। 11 भाई सजदे में गिरे, माँ बाप सजदे में गिरे, तब कहा अब्बा जान देखिए, हाजा तअवील रुया मिन कबल, मेरे बचपन में देखे हुए ख्वाब की ताबीर देख लीजिए अब्बा जान। قد جعلها ربي حقا। तो इस तरह जिंदगी के बास ख्वाबों को ताबीर पाने के लिए 40-50 साल की मुद्दत लग जाती है। ख्वाब कब देखा जाता है और ताबीर कब जाहिर होती है। रब्बुल इज्जत किसी किसी को उसका मुस्तकबिल और उसका फ्यूचर बचपन में ख्वाब में बता देता है। उसका मुस्तकबिल, उसका फ्यूचर जो आने वाला है, किसी किसी को बचपन में ख्वाब में बता देता है, और बाद में उसी की ताबीर उसकी बाकी की जिंदगी होती है। तो मुख्तसर कहें तो ये ख्वाब और उसकी ताबीर, और तफसील में जाएं तो अल्लाहु अकबर, एक एक मरहले पे रुकना पड़ता है, बड़े सबक हैं। किस्सा शुरू होता है भाइयों की हसद से, भाइयों की हसद से, और हसद भी किस लिए, याकूब अलैहिस्सलाम जो अब्बा जान हैं इनके, अलैहिस्सलातु वस्सलाम, सारे बच्चों से मोहब्बत करते थे, पर यूसुफ अलैहिस्सलाम के लिए दिल में कुछ अलग ही गोशा था। देखो मोहब्बत है ना, वो फितरी चीज है, आदमी चाह कर नहीं कर, अल्लाह डाल देता है, वो होता है। सारे बच्चों से एक सा मोहब्बत नहीं होती, बाप माँ बाप सारे बच्चों से मोहब्बत करते हैं, लेकिन किसी किसी बेटे से, किसी किसी बेटी से जरा ज्यादा ही मोहब्बत होती है। ये कोई प्रॉब्लम नहीं, ये कोई गलत नहीं। हाँ, गलत क्या है, गलत ये है कि उस मोहब्बत की वजह से बच्चों में इम्तियाजी सुलूक किया जाए, इसको खिलाया जाए उसको ना खिलाया जाए, इसको अच्छे कपड़े दिलाए जाएं उसको मामूली कपड़े, ये गलत, ये नहीं होना चाहिए। दिल का रुझान किसी बच्चे की तरफ ज्यादा होता ही है। याकूब अलैहिस्सलाम का मामला भी यही था, वो तो नबी थे, रसूल थे, वो तो सारे बच्चों के साथ इंसाफ करते थे, लेकिन वो जो यूसुफ अलैहिस्सलाम की तरफ उनका जो कल्बी रुझान था वो भाइयों से देखा नहीं गया। अल्लाह अल्लाह, हाँ, घर से साजिश करके निकालते हैं, बचपन में निकालते हैं, अल्लाह अल्लाह, समझ रहे हैं, बचपन में नन्हे यूसुफ को, अपने भाई को, क्योंकि सौतेले भाई हैं, सौतेले भाई, और ले जाके बाप के जिगर गोशे को ले जाके कुएं में डाल देते हैं। हाँ, जिंदगी में क्या बताएं, बाद रिश्तेदार वाकई ऐसे होते हैं कि जिंदगी के सबसे बड़े दुख रिश्तेदारों ही से मिलते हैं बसा औकात। किसी ने कहा, एक अदीब ने लिखा, एक अदीब ने लिखा कि दुनिया में दुश्मनी की तीन कैटेगरीज हैं, तीन दर्जे हैं, समझ में आ रही बात। फर्स्ट दुश्मन, सेकेंड जानी दुश्मन, थर्ड रिश्तेदार, समझ आ रही बात। हाँ, सच्चाई है, बाद रिश्तेदार जिंदगी में इतना नुकसान पहुंचाते हैं। अब ये साजिश करने वाले, बाप से जुदा करने वाले, कुएं में ले जाके फेंकने वाले कौन है, कोई और नहीं, भाई हैं, सौतेले भाई हैं। और दूसरी तरफ
यूसुफ अलैहिस्सलाम ने क्या सबक दिया हमें? गलतियां लाख करें लोग, जिंदगी में बस माफ किए जाओ, माफ किए जाओ, माफ किए जाओ, दरगुजर किए जाओ, बदला लेना ये बड़े लोगों का किरदार नहीं, इंतकाम लेना ये ऊंचे लोगों का किरदार नहीं। बड़पन ये है, कैरेक्टर ये है, बड़े लोगों की अलामत ये है, माफ किए जाओ, माफ। तुम जितनी बड़ी गलती को माफ करोगे, जितने बड़े मुखालिफ को माफ करोगे, जितने बड़े दुश्मन को माफ करोगे, तुम उतने बड़े इंसान हो इस जमीन पर भी और आखिरत में भी। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने इन भाइयों को माफ किया, पूरा वाकया जहां खत्म होता है, ला तसरीब अलैकुम अल्यौम यग़फिरुल्लाहु लकुम व हुवा अरहमुर राहिमीन, आगे जाओ अल्लाह तुम्हें माफ करे, आज कोई जोर जबरदस्ती नहीं, कोई पकड़ नहीं तुम पर, कोई गिरफ्त नहीं, अल्लाह तुम्हें माफ करे, वह हुआ अरहमुर राहिमीन, वो सबसे बढ़कर मेहरबान है और सबसे ज्यादा रहम करने वाला है। लेकिन माफ करने के लिए जिसने गलती की है उसके अंदर थोड़ी तो नदामत का इजहार होना चाहिए, और वो नदामत थी, यहां नदामत थी। जब उन्होंने कहा قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين, يعقوب عليه السلام سے سارے بیٹوں نے مل کے کہا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا, ابا جان ہم خطا کار ہیں, ہم سیاہ کار ہیں, بھائی کے خلاف سازشیں ہم نے کی, بھائی سے آپ سے بھائی کو آپ سے جدا ہم نے کیا, भाई के बचपन के साथ खिलवाड़ हमने किया, भाई को ले जाके कुएं में हमने डाला, हमने आपके दिल को भी दुख दिया, नन्हे यूसुफ को भी दुख दिया, हम खताकार हैं, हम सियाकार हैं, हम गुनहगार हैं, आप अल्लाह से हमारे इन गुनाहों के लिए इस्तगफार कर दीजिए, माफी मांग दीजिए। قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين, याकूब अलैहिस्सलाम ने कहा قال سوف أستغفر لكم ربي, سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم, कहा कि मैं तुम्हारे लिए तुम्हारे हक में अपने रब से जरूर दुआए मगफिरत करूंगा थोड़ी देर बाद। कहते हैं ये थोड़ी देर बाद क्यों कहा? क्योंकि गलती बहुत बड़ी थी, बच्चों ने जो गलती की थी बहुत बड़ी थी, तो याकूब अलैहिस्सलाम ने उनके हक में दुआए मगफिरत के लिए वक्ते सहर का इंतजार किया, वक्ते तहज्जुद का इंतजार किया कि नमाज़े तहज्जुद के वक्त इनके हक में दुआए मगफिरत की जाए, क्योंकि वो कबूलियत दुआ की घड़ी है। इसीलिए कहा सौफ अस्तग़फिर लकुम रब्बी, कहा कि तुम नादिम हो, पशेमान हो, अच्छी बात है, मैं भी थोड़ी देर बाद यानी नमाज तहज्जुद के वक्त तुम्हारे हक में दुआए मगफिरत करूंगा। माफ करने का मजा ही अलग है, इंतकाम लेके वक्ती तौर पर दिल ठंडा हो जाएगा, बदला लेके वक्ती तौर पे दिल ठंडा हो जाएगा, लेकिन ये जो माफ करने का मजा है, माफ करने की लज्जत है, ये अरबाब अजीमत ही जानते हैं, ये सब्र का हौसला रखने वाले ही जानते हैं। माफ करना चाहिए, गलती हमारे हक में हमारे मुखालिफ ने कैसी भी क्यों हो, मैं नहीं समझता कि इससे बड़ी गलती होगी वो जो भाइयों ने यूसुफ अलैहिस्सलाम के हक में की थी। सूरह यूसुफ, वाकिया यूसुफ, किस्से यूसुफ बड़ी इबरतें अपने अंदर रखता है, इसको गहराई के साथ समझदारी के साथ पढ़ने की जरूरत है। मैं आखिरी में एक और मरतबे आप सबसे दरख्वास्त करूंगा, आपके घर में मुसहफ है, तफसीर है, ट्रांसलेशन है, जरूर इस वाक्ये को पढ़िएगा, तकरीबन आधा पारा है वो, आप रुक रुक के पढ़िए, समझ समझ कर पढ़िए, जिंदगी बन जाएगी, जिंदगी के बड़े सबक इससे मिलते हैं। रब्बुल इज्जत से दुआ है परवरदिगार आलम मुझ कहने वाले को, आप सभी सुनने वालों को हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाकये से हासिल होने वाले असबाब और इबरतों को अपनी जिंदगी में नाफिज करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।